सो आज ये बाबा बकचोद निकालने वाले हैं इसका बॉडी से कोर i3 CPU चप बहन में। उससे ऊपर नहीं निकलता, वो बाहर नहीं निकलता नौनिया। किती पुराना है रे? 150 साल पुराना। वेट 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 इसको ये नहीं काढायचं, सिंपली इसको ऐसा निकाल लेने का। कैसे निकाले इसको? लगा खोपड़ी लगा, खोपड़ी वो उखाड़ना मत बे। तो खोपड़ी लगा बोला ना। हाँ तो खोपड़ी लगाने को बोल रहा है, ये ऐसा नहीं करने का। इसको घुमा एंटी क्लॉकवाइज। और घुमा बस, अभी आ जाएगी इजीली बात में। अरे भाई बस इसके पिन को, हीरे की खान इसको बोलते, हीरे की खान। ठीक है ना। आपलं पण सेम असते का रे? आता नवीन आहे ते नहीं भाई, काय खतरनाक आहे। दिस इज चिपसेट चप बहन में। इस पे अपन का नेक्स्ट वीडियो आने वाला है। लगा ना? तो उस पर ये लगाना पड़ेगा ना? वो अपन बाद में लगा लेंगे, उसका टेंशन नहीं लेने का। जम गया। अभी ये उल्टा घुमाने का फिर से। हाँ हो गया। झालं। बढ़िया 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 चप बहन। चालू नाही ना मध्ये? चालू है, पूरा वर्किंग है। हां हाँ अजून पण बोले तो कोणता प्रोसेसर आहे? आए थे भी सेकंड जनरेशन। अभी मग आताचा i3 असाच आहे सेम? अलग है। तू लगा ना? आताचा i3 आम खाने का ऐसे गुटली नहीं गिरने का। आताचा i3 तो कोणत्या जनरेशनचा मग? 12वी। तुझा 8 आपला i3 नाही, माझा i5 आहे। तो हो तो अपन क्या करू, लावलं जे पडलं ते लावलं तर हे बघू। तो देख ना, हम भी परेशान है, कब देखेंगे। चप बहन, ये अपना प्रोसेसर। ये चुती जैसा दिखता है, पसंद आया मेरे को ये वाला। ये पसंद आया दिखने था के लिए। दिखने के लिए ऐसा। बट दिस इज i5 10th जनरेशन चप बहन। म्हणजे आपल्या लॅपटॉपमध्ये असला आहे नहीं, अपने लपड़ में सस्ता वाला है। i5 10 जनरेशन। This is how you can maintain the love life chap bhai. So you can give Processor. Such update with your what to say to your girlfriend i5 by 10 doing generation this kind processor of वगैरे. stuffs. So he was saying it's i5 10th gen chap bhai. हे आपला पीसीचा लॅपटॉपचा आहे? पीसीचा आहे ना? Desktop. डेस्कटॉपचा आहे, डेस्कटॉपचा। Give it to me. वर्किंग आहे? Yeah. Check this. Read this. ऐसा शेंडी लगाया अपन ने। तुझ्या So किडनीमध्ये this is how you can शेंडी लगा सकता है किसी को भी। चप bhai. And you बनता है, it's her choice. इसको पन्नी में पैक करना, अभी पैक करने का ना। ठीक है, इसको पैक करने का और या दैट इज इट चप बहन में।